राजनीति में युवाओं को महत्व अब मिलने लगा है। अजमेर के छात्र राजनीति से निकलकर प्रदेश की राजनीति में इन दिनों अजमेर के युवा कांग्रेसी डॉक्टर सुनील लारा अहम भूमिका में नजर आ रहे हैं। सुनील लारा अजमेर शहर के लिए जाना पहचाना नाम है और अब लारा को कांग्रेस प्रदेश संगठन ने हनुमानगढ़ जिले का सह प्रभारी बनाया है। सुनील लारा साल 2004 में नॉर्थ इंडिया के सबसे बड़े कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज के छात्र संघ उपाध्यक्ष बने और वहीं से उनकी राजनीति का सफर शुरू हो गया। लारा ने 2004 के बाद कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। सुनील लारा ने कांग्रेस में पैसों की राजनीति के मिथक को भी तोड़ा, क्योंकि वह एक मध्यम परिवार से आते हैं। सुनील लारा ने भूगोल में पीएचडी की है और अब वे कांग्रेस पार्टी का भूगोल मजबूत कर संगठन को मजबूती देने में लगे हैं। सुनील लारा ने अजमेर शहर एनएसयूआई यूथ कांग्रेस की विभिन्न जिम्मेदारी जिले से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक संभाली। लारा को ऑल इंडिया कांग्रेस में ऑब्जर्वर बनाकर महाराष्ट्र, गुजरात, यूपी, हरियाणा सहित कई राज्यों में विधानसभा और लोकसभा में पार्टी को मजबूत करने के लिए भेजा जा चुका है। अब कांग्रेस पार्टी के प्रदेश सचिव डॉक्टर सुनील लारा को राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले का सह प्रभारी बनाया गया है। आगामी निकाय चुनावों और पंचायत राज चुनावों में हनुमानगढ़ जिले में कैसे पार्टी को मजबूत करेंगे, इसे लेकर आज मरुधरा टुडे के खास कार्यक्रम मंच हमारा आवाज आपकी में हमारे साथ मौजूद हैं पीसीसी सचिव डॉक्टर सुनील लारा। सबसे पहले सुनील लारा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में। और आप अपने राजनीतिक सफर के बारे में हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले मैं मरुधरा टुडे का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया। और आप जिस तरह से पूछ रहे हैं कि मेरे राजनीतिक सफ़र के बारे में, तो सुमित जी, मैं 2005 में 4-5 में मैंने छात्र संघ उपाध्यक्ष का चुनाव लड़ा। चुनाव लड़ने के बाद में मैंने एनएसयूआई में कदम रखा और एनएसयूआई में कदम रखने के बाद में मैंने संगठन को मजबूत करने के लिए हर विश्वविद्यालय कॉलेजों में जो चुनाव जीत सकते थे, हर जाति मध्यम वर्ग के लोगों को जो चुनाव जीत सके उनको मैंने मौका दिया और चुनाव जीत करके भी आए, चाहे गवर्नमेंट कॉलेज हो, चाहे यूनिवर्सिटी हो, चाहे कोई सी महाविद्यालय हो। मैंने एनएसयूआई को मजबूत करने का काम किया और शुरू से मैं एक मेरे परिवार एक कांग्रेसी सोच से जुड़ा रहा है, तो मेरी भी एक पृष्ठभूमि कांग्रेसी थी, तो मैं भी कांग्रेस का झंडा लेकर के चलना चाहता था। तो शुरू से छात्र राजनीति में मैंने एनएसयूआई का झंडा उठाया और संगठन को मजबूत किया। उसी का मुझे जो फल मिला, जो मुझे यूथ कांग्रेस के प्रदेश सेक्रेटरी के रूप में मुझे वहाँ नवाजा। उससे पहले मैंने एनएसयूआई में पूरे भारत राज्य में प्रदेश रिटर्निंग ऑफिसर के रूप में काम किया। जो संगठन के चुनाव जब चालू हुए थे एनएसयूआई में, तो मेरे संगठन ने मुझे पूरे राज्य भर में मुझे काम करने का मौका मिला। फिर युवा कांग्रेस में आया। मैं युवा कांग्रेस में चांदना जी ने के समय मैं प्रदेश सचिव रहा, प्रदेश महासचिव रहा। संगठन में मुझे आईवाईसी में हमारे श्रीनिवासन जी के साथ मुझे कोऑर्डिनेटर के रूप में काम करने का मौका भी मिला। उसके बाद संगठन ने मुझे देखते हुए मैं गोविंद डोटासरा जी, हमारे टीकाराम जूली जी, सचिन पायलट जी, अशोक गहलोत जी, जिनका धन्यवाद देता हूँ, उन्होंने मुझे प्रदेश में काम करने का मौका दिया। सचिव के रूप में मुझे जैसे युवाओं को, संघर्षशील व्यक्ति को उन्होंने मौका दिया और आज मैं प्रदेश सचिव के रूप में राजस्थान में काम कर रहा हूँ। संगठन में काम करते हैं मुझे प्रदेश सचिव जब नवाजा, तो मैं जैसलमेर पोखरण विधानसभा में मैं प्रभारी रहा, सीकर में प्रभारी रहा, मांडलगढ़ प्रभारी रहा, जहाजपुर में प्रभारी रहा और आज मुझे हनुमानगढ़ के सह प्रभारी की जिम्मेदारी दी है। जो मैं अपने आप को बहुत खुशी समझता हूं कि जो मेरी जो मेहनत थी उनको उन्होंने देखा और मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी। और मैं विश्वास दिलाता हूं मेरे प्रदेश के नेताओं को कि जो जिम्मेदारी आपने मुझे दी है, तो संगठन को मजबूत करने के लिए मैं पूरी तरीके से काम करूँगा, जिस तरह से आप मुझसे आशा चाहते हैं या मुझे अपेक्षा चाहते हैं। वो बिल्कुल, काफ़ी लंबे समय से आप कांग्रेस से जुड़े, बहुत टाइम। कांग्रेस की मौजूदा रणनीति को आप जी देखिए, कांग्रेस जिस तरीके से अभी फ्रंट में आकर के काम कर रही है, हमारे राहुल गांधी जी जिस तरीके से बीजेपी के नेताओं से, भारतीय जनता पार्टी से जिस तरह लड़ाई लड़ रहे हैं, जिस तरह से खुलकर के वो युवाओं को आगे ला रहे हैं और हर चीज़ में वो मुद्दा मीडिया के सामने आना और युवाओं को एक करके जिस तरह से देश में जो हालात अभी हो रहे हैं, जो चीज़ उन्हें मालूम पड़ जाती है पहले ही वो चीज़ों को जगा करके, आप देखिए जिस तरीके से उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा की और भारत जोड़ो यात्रा में जिस तरह से उन्होंने पूरा देश उनके साथ जुड़ा और उनकी राजनीति आज पूरे देश में राहुल गांधी के पीछे पूरे युवा है, वो युवा उनके साथ खड़ा है और पूरी तरीके से संघर्ष कर रहे हैं
और हर पार्टी के मुद्दे को लेकर के हम लोग फ्रंट में आते हैं। जो भी मुद्दा हमें दिल्ली से मिलता है, राहुल गांधी जी बताते हैं, वो लोग मुद्दा लेके पूरे हम देश में चल रहे हैं। और आज नहीं तो कल हम केंद्र सरकार में हमारी सरकार होगी, क्योंकि पाप का घड़ा ज़्यादा देर नहीं चलता है, तो पाप का घड़ा फूटेगा और एक दिन केंद्र सरकार में कांग्रेस की सरकार बनेगी। बिल्कुल सही सोच, अच्छी सोच है लारा जी आपकी। अच्छा, आज के समय में कांग्रेस को सबसे बड़ी चुनौती क्या लगती है? देखिए, चुनौती मैं चुनौती नहीं मान सकता, लेकिन हम लोग संघर्ष कर रहे हैं। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी झूठ के दावों के साथ सरकार में आई, ठीक है, और झूठ एक बार चल सकता है, 2 बार चल सकता है, और लोग धीरे धीरे इसको समझने में लगे हैं। राहुल गांधी जी जब से सड़कों पर निकलने लगे हैं, और राहुल गांधी की सोच से ही युवा आज राहुल गांधी से जुड़ रहा है। उन्होंने युवा नेतृत्व और अनुभव दोनों वो देना चाहते हैं पूरे देश में। आप देखिए, आज हमारे बीच का एक साथी राष्ट्रीय अध्यक्ष विनोद जाखड़ जी को उन्होंने एनएसआई का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया, और कई पदों पर आज युवाओं को, आज हमारे सचिन पायलट है पूरे राजस्थान ऑल इंडिया के प्रदेश ऑल इंडिया राष्ट्रीय कमेटी के महासचिव है, तो वो युवाओं को आगे लाना चाहते हैं और अनुभव को आगे लाना चाहते हैं। और हम लोग बहुत जल्दी देश में जिस तरीके से जो सांप्रदायिक ताकतें हैं, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी झूठ के इशारों पर बन करके सरकार बन रही है, और हम उससे लड़ाई लड़ रहे हैं, और हम लड़ाई लड़ करके हम संघर्ष करेंगे और कोशिश करेंगे कि हम राजस्थान के अलावा भी जहां हमारी सरकार नहीं है, हम सरकार बना सकें। बिल्कुल सही बात। जिस तरीके से आपको भी पता है कि जो एलपीजी गैस सिलेंडरों का जो संकट अभी छाया हुआ है, उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे इस एलपीजी गैस सिलेंडरों के बारे में? एलपीजी आप माने पूरे देश में से तराई तराई मच रही है जी। और मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी के कोई भी बड़े मिनिस्टर या कोई भी वो आकर के कोई बयान नहीं दे रहे, जबकि आप आज का अखबार उठा के देख लिए, आप महीने भर से देख लीजिए, आप लोग लाइनों में लग करके बेचारे रात भर सिलेंडरों के साथ सो रहे हैं और सुबह लाइन में लग करके सिलेंडर ले रहे हैं, लेकिन रणनीति कोई नहीं बना रहा है। बस कह रहे हैं कि कहीं कोई व्यवस्था खराब नहीं है, कोई नहीं, रणनीति बनानी पड़ेगी, चाहे केंद्र सरकार को हो चाहे राज्य सरकार को हो। केंद्र की नीति बना करके जो लोगों को बेचारा आज सिलेंडर की इतनी, आप ये देखिए हमारे यहाँ भी गरीब तबके के लोग रहते हैं, वो बेचारे सुबह खाना बना करके एक टाइम खाना बन रहा है और एक टाइम चूल्हे में खाना बना रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में राज्य सरकारों को एलपीजी गैस के लिए सहूलियत करके लोगों को एलपीजी सिलेंडर पहुंचाना चाहिए। और जिस तरह से सिलेंडर के दाम बढ़ा दिए, आप ये देखिए, सिलेंडर तो मिल नहीं रहे वो अलग बात है, दाम भी बढ़ा दिए हैं। अब आप देखिए पूरे देश में क्या हालत हो रहे हैं, लेकिन अभी तक इसकी कोई रणनीति नहीं बन रही है, इसका कोई समाधान नहीं निकल रहा है। और अगर समाधान नहीं निकलेगा तो लोग बेचारे वापस जिस तरीके से चूल्हों पे आ जाएंगे, लकड़ियों पे आ जाएंगे, और रोज़मर्रा की तरह जो हालत होगी वो वास्तव में बहुत देने हालत होगी। भजनलाल सरकार और मोदी सरकार के कामकाज को आप किस तरीके से आप कहना? सर देखिए, भजनलाल सरकार का तो क्या कहना, वो तो पर्ची की सरकार है। और जिस तरीके से आज ये देखिए सर, इन्होंने नाम बदलने के अलावा कोई नहीं किया। मुझे एक काम कोई बता दो जो इन्होंने अपना खुद का काम किया हो। इन लोगों ने सिर्फ कांग्रेस के जो काम किए हुए थे, जो नाम थे, नेहरू जी हो, गांधी जी हो, इनको तो नेहरू और गांधी जी के नाम से बहुत दिक्कत है, और उनके किए हुए काम है, उन पर ये बैनर लगा रहे हैं, उन्हीं पर कलर कर रहे हैं, उन्हीं पर पोस्टर लगा रहे हैं। कोई काम नहीं है केंद्र सरकार का, ना कोई बीजेपी सरकार का। क्या आपको लगता है कि सरकार जनता की अपेक्षाओं पर खरी उतर रही है? सर कहाँ खरी उतर रही है? आप देखो ना, जनता में युवा बेचारे रोजगार मांग रहे हैं तो डंडा मिल रहा है। महंगाई की मार देखिए आप, तेल का पीपा अभी 1900 रुपये का तेल का पीपा मिल रहा था, 2300-2400 रुपये का तेल का पीपा हो गया। सर महंगाई की हालत देखिए आप, युवा सड़कों पर उतर रहा है, नौकरियां मांग रहा है। आप सत्ता में से आने से पहले आपने कहा कि करोड़ों लोगों को हर साल युवा, लाखों लोगों को रोजगार देंगे, नौकरियां देंगे। कहाँ है वो नौकरियां, मुझे बताओ आप। कहीं कोई भी इनका प्लान नहीं है, कोई रणनीति नहीं है। ये सिर्फ केंद्र सरकार और राज्य सरकार टाइम पास कर रही है, कोई कुछ भी। अरे सर, महिलाओं की हालत देखिए आप जाकर के, बेचारे आप, ये हालत हो गई है, बेचारे महिलाएं घर में बेचारा जिस तरीके से आटा, जो रोजमर्रा की चीज़ें, दाल शक्कर, इनकी आप हालत देखिए सर, क्या पूरा बजट बिगड़ा हुआ, क्या करोगे आप सर? तो मैं नहीं मानता कि इन दोनों सरकारों ने कोई ऐसा काम किया हो। कोई काम ऐसे करने चाहिए जो रोज़मर्रा की चीज़ें, जो आम जनता को राहत पहुँचाए, वो चीज़ों को इनको कमी लानी चाहिए। लेकिन वो नहीं करके युवाओं को और महिलाओं को और बेरोजगारों को इतना परेशान कर रखा है। ये सरकार बहुत ही, दोनों सरकारों में कोई वो नहीं है, और दोनों सरकारें बहुत ही, आप ये मान के चले कि जिस तरह से झूठ बोल के आएगी ना, वो ज़्यादा देर तक नहीं टिकेगी वो सरकार। आने वाले नगर निकाय और पंचायती राज चुनावों को लेकर कांग्रेस पार्टी कितनी तैयार है? सर देखिए, राजस्थान में मैं नानी डोटासरा जी को, टीकाराम जूली जी को और हमारे
तमाम नेताओं को धन्यवाद देता हूं जिन्होंने हर वार्ड में, मंडल में कार्यकारिणी बनाई, नगर अध्यक्ष बनाए। कोई भी ऐसा नहीं, पूरे देश में राजस्थान में सबसे ज़्यादा मंडल अध्यक्ष राजस्थान में बने। गांव-गांव, ढाणी-ढाणी तक सर हमारे कार्यकर्ता हैं। और रही पंचायती और निकाय के चुनाव, हमारे नेता, हमारे शहर के अध्यक्ष राजकुमार जयपाल जी, तमाम बड़े सीनियर लीडर हेमंत भाटी जी हो गए, गोपाल भाईती जी हो गए, महेंद्र सिंह रलावता जी हो गए, नसीम अख्तर जी हो गए, तमाम हमारे नेता भी अजमेर ज़िले में बहुत मेहनत कर रहे हैं। चाहे हमारे विकास चौधरी जी देहात के अध्यक्ष हो, हमारे श्री प्रकाश गुजर जी, और तमाम जितने भी बड़े लीडर हैं हमारे, जो लोग हैं वो तमाम मेहनत कर रहे हैं और गाँव और ढाणी जाकर के संगठन चुनाव की तैयारी पूरी कर रखी है। ये चुनाव नहीं कराना चाहते, आज चुनाव करे तो इनकी हालत मालूम पड़ जाए। चुनाव इसलिए नहीं कराना पाते हैं कि चुनाव कांग्रेस जीत रही है, इसलिए चुनाव नहीं कराना चाहते हैं। और हम पूरी तरीके से नगर निगम, चाहे नगर निगम के चुनाव, चाहे निकाय के चुनाव हो, हम दोनों में फतेह करेंगे, हम जीत हासिल करेंगे दोनों। नहीं लारा जी, जैसा कि अभी आपने कहा वो सही बात है, मगर अक्सर लोगों की ये मानसिकता है कि कांग्रेस पार्टी पर अक्सर आरोप ये लगते हैं कि संगठन कमजोर हो गया है, पार्टी के अंदर गुटबाजी है, उसके आरोप लगते हैं। उसके बारे में क्या प्रतिक्रिया? सर देखिए, ये अक्सर लोगों देखिए सर, मैं, अरे हमसे सर कांग्रेस से ज़्यादा तो बीजेपी में गुटबाजी है। हम तो लोग फिर भी एक होकर चुनाव होते हैं तो हम सब लोग एक जाजम पर बैठ करके रणनीति बनाते हैं। आज हमारे शहर अध्यक्ष जयपाल जी को बनाया, हम सब लोग सब साथ हैं, चाहे वो किसी भी गुट का हो, चाहे किसी भी नेता से जुड़ा हुआ हो, लेकिन हम लोग सब लोग डॉक्टर जयपाल जी के साथ है, विकास चौधरी जी के साथ है, और सब लोग संगठन की तैयारी लगे। और हमारा ध्येय यही है कि अजमेर में नगर निगम चुनाव कैसे जीता जाए, नगर निकाय चुनाव कैसे जीता जाए। और हम लोग सब एक जाजम पर बैठ करके, जो मेहनत करने वाला व्यक्ति है, जो आगे आने वाले व्यक्ति है, हम उस व्यक्ति को चुनाव में टिकट दे करके उसको हम चुनाव जिताएंगे। और ये हम सबकी जिम्मेदारी भी बनती है। और डॉक्टर साहब जयपाल जी सबको साथ लेके चल रहे हैं, और विकास चौधरी जी हमारे बहुत मेहनत कर रहे हैं, सबको साथ लेके चल रहे हैं, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। तो मैं राहुल गांधी जी और डटोसरा जी को, जिन्होंने शहर अध्यक्ष जो बनाए, विकास चौधरी जी को, जयपाल जी को, जो सबको साथ लेके चल रहे हैं, उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। तारा जी, आखिरी एक सवाल और है मेरा आपसे कि आपको नहीं लगता कि कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व में बदलाव की ज़रूरत है? नहीं सर, देखिए, बदलाव आज जिस तरह से डोटासरा जी मेहनत कर रहे हैं पूरे राजस्थान में, ठीक है, और जिस तरह से वो एक भी ज़िले में, एक भी विधानसभा, एक भी ढाणी, एक भी गांव नहीं छोड़ रहे हैं। परसों आपने देखा ब्यावर में भी आए थे, आज उनका कार्यक्रम कहीं और ज़िले में भी है। तो वो तमाम घर बैठने वाली राजनीति नहीं कर रहे हैं, वो सड़कों पर उतर के राजनीति कर रहे हैं। और हमें राजस्थान में जिस तरीके से सचिन पायलट जी, डटोसरा जी, टीकाराम जूली जी, अशोक गहलोत जी, तमाम नेता सड़कों पर उतर करके इस सरकार के जो भेद खोल रहे हैं, और हमारे राहुल गांधी जी, वो लोग, वो जो सड़कों पे आज भी देखिए, जिस तरह से उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा करी, उसके बाद में वो सड़कों पर उतर करके, चाहे संसद में हो चाहे सड़क पर हो, दोनों जगह पर के वो जिस तरीके से अपना काम कर रहे हैं, कार्यकर्ताओं को संदेश दे रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के जिस तरह से जो कारनामे उजागर कर रहे हैं। और आज युवा कांग्रेस पार्टी पूरा राहुल गांधी के साथ है, और राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। और राहुल गांधी आने वाले समय में देश के प्रधानमंत्री बनेंगे, और कांग्रेस पार्टी हर राज्य में और केंद्र में भी कांग्रेस सरकार बनेगी। मरुधरा टुडे के दर्शकों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे इसमें? सर, सबसे पहले तो मैं मरुधरा टुडे को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, और उनके आप जैसे जो मोहित जी है, सोमेश जी, और हम पूरी टीम जिस तरीके से शहर में जो काम कर रही है, जो सच्चाई की जो कहानी दिखा रही है, जो वास्तव की जो सच्चाई है, जो घटना है वो दिखा रही है। तो मेरे लिए तो मैं मरुधरा चैनल को, टुडे चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जो बहुत अच्छा काम कर रही है। सुनील लारा जी, देखिए, हनुमानगढ़ पर सह प्रभारी बनने पर आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। सर देखिए, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं शुभकामनाएं तब मानता हूँ जब मैं वहाँ जाकर के बहुत अच्छा काम करूँ, संगठन को बहुत मजबूत करूँ, तब मेरे लिए शुभकामनाएं मेरे लिए बहुत अच्छी लगेगी। तो दर्शकों, फिर मिलेंगे किसी और नए मेहमान के साथ हमारे खास कार्यक्रम मंच हमारा आवाज आपकी में। जब तक के लिए देखते रहिए मरुधरा टुडे। क्या आप नहीं चाहेंगे कि आपने जेईई और नीट के क्वेश्चंस इसी तेजी से सॉल्व करें? मोशन अजमेर में हम उन्हीं कोटा के फैकल्टीज को लेकर आए हैं जो आप जैसे ही हजारों बच्चों का जेईई और नीट क्लियर करवा चुके हैं। तो अभी रजिस्टर करें मोशन अजमेर, क्योंकि मोशन है तो भरोसा है। गाड़ी को पेट्रोल चाहिए और सर्विस पर चाहिए सेविंग्स, तो आइए श्रीनगर रोड के रिलायंस पेट्रोल पंप अजमेर पर, और जैसे ही आप करवाते हैं टैंक फुल, अजमेर ऑटो और अजमेर होंडा देते हैं आपके पेड सर्विस के लेबर चार्जेस पर 15% स्पेशल डिस्काउंट। ऑफर वैलिड फॉर लिमिटेड टाइम।